हेलो गाइस, ये देखो गाइस, भाई ने क्या दिमाग लगाया है। वैसे वाले व्हील से घिसा नहीं जा रहा था। अब ये गोल वाला रेगमाल बनाएगा। एक गोल लकड़ी लेके उसमें बोर्ड लगाएगा। ये सिलेंडर के लिए लगा रहा है। ये सिलेंडर में लग के घिसाई हो जाएगी। ये देखो गाइस, व्हील निकाल के इसको लगा दिया। अभी इसको प्लेन कर देना है पानी से रेती से। अभी इसके ऊपर ये रेगमाल लगा देगा। मोटा वाला रेगमाल, इसको बोलते हैं पत्ते वाला रेगमाल। आप भी ऐसे कर सकते हो। वीडियो को एंड तक देखना गाइस। ये देखो।